इज शेफ सुरेंद्र सिंह बेस्ट और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कुकिंग मास्टर। इस यूट्यूब चैनल पे हम डिस्कस करेंगे बहुत सारी इंडियन कुजीन्स की डिशेस जो बहुत सिंपल और बहुत इजी होगी आपके लिए। उसके अलावा वी विल आल्सो टच सम कॉन्टिनेंटल डेलिकेसीज, जिसमें हम कॉन्टिनेंटल फूड की बहुत सारी यूनिक डिशेस और वेरी सिंपल डिशेस हम बनाने की कोशिश करेंगे और आपको सिखाने की कोशिश करेंगे, राइट। इसके अलावा हम बेकरी एंड पेटिसरी को नहीं भूलेंगे। हम बेकरी एंड पेटिसरी की भी बहुत सारी डिशेस, डिफरेंट टाइप्स ऑफ पेस्ट्रीज, केक्स, गाटोस एंड एक्स नंबर ऑफ डिशेस वी विल ट्राई। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ ये डिशेस बहुत सिंपल और बहुत इंटरेस्टिंग रहेगी। तो आज हम शुरू कर रहे हैं अपनी पहली रेसिपी, जो है चिनोय स्पॉन्ज। चिनोय स्पॉन्ज एक बहुत सिंपल प्रिपरेशन है बट बहुत इम्पोर्टेंट प्रोडक्ट है फॉर मेकिंग एनी काइंड ऑफ केक। एनी केक यू वांट टू मेक यू नीड अ प्रॉपर स्पॉन्ज, राइट। स्पेशली एक स्पॉन्ज केक के लिए आपको एक बहुत अच्छा चिनोय स्पॉन्ज चाहिए, वो हम शुरू करने वाले हैं। लेट्स स्टार्ट। चलिए अब स्टार्ट करते हैं हमारी रेसिपी। सबसे पहले हमें चाहिए एक ग्रीन बाउल, एक विस्क। हम इसमें अपने पहले इंग्रेडिएंट ये 4 अंडे इस बाउल के अंदर ब्रेक करेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं हमने इस बाउल के अंदर 4 होल एग ब्रेक कर लिए हैं, यू कैन सी दैट। नाउ द सेकंड इंग्रेडिएंट इज पाउडर शुगर। इसमें हम 80 ग्राम्स पाउडर शुगर ऐड करेंगे। आप एक साथ भी ऐड कर सकते हैं, आप धीरे धीरे भी ऐड कर सकते हैं। सो हमने 4 अंडे ब्रेक कर लिए हैं। अब हमने इसमें पाउडर शुगर ऐड कर लिया है। नाउ यू नीड टू विस्क इट। आपने इसे विस्क करना है कंटिन्यूसली। और एक चीज़ का ध्यान रखिए कि विस्किंग सिर्फ एक ही मोशन में होनी चाहिए, इसको अपोजिट साइड नहीं करना है। अगर आप एक साइड से विस्क कर रहे हैं तो कंटिन्यूसली विस्क करते रहें। आप इसके लिए मशीन यूज़ कर सकते हैं। आप टेबल टॉप अगर आपके पास है 5 लीटर का तो उसमें कर सकते हैं। आप ब्लेंडर यूज़ कर सकते हैं। ब्लेंडर नॉट एक्जैक्टली ब्लेंडर, विस्क यू सपोज टू यूज़, राइट। एंड आपको इसको इस तरीके से विस्क करना है स्पीड से, ताकि ये फ्लफ़ी हो जाए। जितना फ्लफ़ी आप कर सकते हैं ये मैक्सिमम। इसको तब तक हम फ्लफ़ी करेंगे जब तक इसका वॉल्यूम 4 टाइम्स इंक्रीज ना हो जाए। जैसे कि आप देख सकते हैं इसका वॉल्यूम 4 टाइम्स इंक्रीज हो चुका है। इसको कैसे चेक करना है आपने, इसमें रिबन्स बनने चाहिए। नाउ यू कैन सी दैट ये रिबन्स बन रहे हैं इसमें। अब ये यहाँ पे आपने इसकी विस्किंग को रोक लेना है। आपने यहाँ पे ऐड करना है 30 ml ऑफ ऑयल एंड वनीला एसेंस फ्यू ड्रॉप्स। मैं ये थोड़ा सा एसेंस डालूंगा, ज़्यादा नहीं डालूंगा। और इसको कट एंड फोल्ड में आपने मिक्स करना है ताकि ये वॉल्यूम बना रहे और इसकी एयर जो ट्रैप हुई है अंदर वो ज़्यादा से ज़्यादा रिटेन कर पाए हम। ये हमारा एग मिक्सचर रेडी हो गया है। अब जो हमारा अब हमारा जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है वो है रिफाइंड फ्लावर 80 ग्राम, जो हमने इसमें डालना है। इसको डालने से पहले हम इसमें बेकिंग पाउडर ½ टी स्पून ऐड करेंगे। ये ½ टी स्पून बेकिंग पाउडर हमने ऐड कर लिया है। इसको हम थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे ताकि बेकिंग पाउडर इसमें मिक्स हो जाए रिफाइंड फ्लावर में। ये आप पहले से भी करके रख सकते हैं। नाउ वी विल मिक्स दिस रिफाइंड फ्लावर, दिस ड्राई मिक्सचर रिफाइंड फ्लावर एंड बेकिंग पाउडर इनटू द एग मिक्सचर। ओके, इसमें आपने एक बारी में ऐड नहीं करना है इसको, क्योंकि 4 अंडे की रेसिपी है इसलिए हम 2 बार में से ऐड करेंगे। हम पहले हाफ डाल रहे हैं। सेकंड आपने जो इसे मिक्सिंग करनी है वो आपने कट एंड फोल्ड मेथड यूज़ किया है। कट एंड फोल्ड मेथड में हम 8 की शेप में इसे मिक्स करते हैं ताकि कम से कम वॉल्यूम बाहर निकल पाए, कम से कम वॉल्यूम लूज़ हो पाए और एयर कम से कम ही निकल पाए मिक्सचर से और मिक्सचर फ्लफ़ी रहे। दिस इज़ द फर्स्ट टाइम। देन सेकेंड, इस प्रोसेस को आपने बहुत जल्दी ख़त्म करना है ताकि जितनी भी एयर ट्रैप हुई है मिक्सचर के अंदर वो बनी रहे और मिक्सचर कम से कम बैठे। अगर मिक्सचर आपका बैठ गया तो आपका मिक्सचर, आपका स्पॉन्ज बहुत फ्लफ़ी नहीं बनेगा, राइट। इस तरीके से आपने इसे मिक्स करना है, लाइक दिस। ओके, गॉट इट, लाइक दिस। देखिए अभी भी काफ़ी इसमें एयर है। यस, that's it. Now the next step is we
We will line the cake tin. There are two methods of lining the cake tin. First is by using this brown paper. इसके अंदर ऑयल डाल के आप इसे ऑयली कर सकते हैं. उसके बाद इस मिक्सचर को आप इस ब्राउन पेपर के एक मोल्ड में डाल सकते हैं. दूसरा जो मेथड होता है उसमें हम क्या करते हैं, उसमें हम ऐसे मोल्ड लेंगे, मोल्ड के अंदर हम ऑयल अप्लाई करेंगे. कोई सा भी फैट हम अप्लाई कर सकते हैं. इसमें ऑयल हो सकता है, मार्जिन हो सकता है, बटर हो सकता है. उसको हर तरफ से हम अप्लाई कर देंगे. यूँ देखिए मैंने सारा ऑयल इसमें कॉर्नर्स पे बॉटम पे अप्लाई कर दिया है. एक्स्ट्रा ऑयल को मैं रिमूव कर देता हूँ. नाउ इसमें हमने ऑयल अप्लाई कर दिया है हर तरफ से. अब इसमें हम थोड़ा सा रिफाइंड फ्लावर डस्ट करेंगे लाइक दिस. वी विल डस्ट रिफाइंड फ्लावर ऑल द साइड्स. हम प्रॉपरली हर साइड को कवर करेंगे रिफाइंड फ्लावर से. ये एक टेम्पररी कोटिंग देता है जो मोल्ड के ग्रीसिंग के लिए काम आता है. इससे क्या होता है, बेकिंग के बाद स्पॉन्ज जब बेक हो जाएगा तो वो इजीली रिमूव हो जाएगा. ठीक है, आप थोड़ा सा एक्स्ट्रा फ्लावर भी डाल सकते हैं. उसके बाद आप इसे टैप करके खाली कर सकते हैं. ये आप देख सकते हो इसमें एक कोटिंग क्रिएट हो गई है फैट और रिफाइंड फ्लावर की. अब विदाउट वेस्टिंग मच टाइम वी विल पोर दिस मिक्सचर इन दिस मोल्ड जस्ट इन द सेंटर. सेंटर में ही मिक्सचर को पोर करेंगे. देखिए हमने सेंटर में इस मिक्सचर को पोर कर दिया. और इसको हम एक बार ऐसे टैप करेंगे ताकि जो एक्स्ट्रा एयर है वो सेटल हो जाए. और मिक्सचर आप सी दैट दिस मिक्सचर है सेटल डाउन. नाउ हम इसको बेकिंग के लिए डालेंगे. इसकी बेकिंग टेम्परेचर जो है वो है 180 डिग्री सेल्सियस फॉर अराउंड 20 मिनट्स. सो नाउ यू कैन सी द टेम्परेचर, इट इज़ अराउंड 180 डिग्री सेल्सियस. ये हमारा ओवन है. इस ओवन में हम 180 डिग्री सेल्सियस पे इसे बेकिंग में डालेंगे एंड वी विल बेक इट फॉर अराउंड 20 मिनट्स. राइट, मीनवाइल वी विल चेक द प्रोसेस, कैसे हमारा स्पॉन्ज राइज कर रहा है. वो हम सारी चीज़ें चेक करेंगे. देखते हैं स्पॉन्ज का क्या स्टेटस है. अभी इसको 15 मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हो कि स्पॉन्ज काफ़ी हद तक उठ चुका है, अपना साइज़ ले चुका है. अब सिर्फ ये बेक होगा और इसमें थोड़ा सा डार्क कलर आएगा ऊपर से. और जब ये कम्प्लीटली बेक हो जाएगा आफ्टर 5 और 7 मिनट्स तो हम इसको बाहर निकाल के डीमोल्ड करेंगे. जैसे कि हमें अराउंड 20 मिनट हो गए हैं, देख सकते हैं स्पॉन्ज ऑलमोस्ट डन है. इसको आप ऐसे टच करके चेक कीजिए, अगर एयर होगी तो अंदर फील हो सकती है. दूसरा बेस्ट तरीका होता है जस्ट इंसर्ट द नाइफ को बाहर निकालिए. अगर इसमें कुछ भी लगा है, बिल्कुल ड्राई है, इट मीन्स इट इज कुक्ड फ्रॉम इनसाइड ऑल्सो. राइट, अब इस स्पॉन्ज को हम डीमोल्ड करेंगे. अब आप देख सकते हो इस स्पॉन्ज ने सारी साइड्स को छोड़ दिया है. इफ़ यू सी दैट ये सारी साइड्स छूटी हुई हैं अपने आप. जब स्पॉन्ज कुक हो जाता है तो वो अपनी साइड्स रिलीज़ कर देता है. अब क्योंकि ये गर्म है मोल्ड, हम इसको जस्ट वी विल डू अ डीमोल्ड by putting it like this. You can see that it is clean from our opposite side also. ये देखिए, इसको थोड़ा सा ठंडा करेंगे इसको और then we will do the presentation part. अब आप देख सकते हो इस स्पॉन्ज ने सारी साइड्स को छोड़ दिया है. If you see that ये सारी साइड्स छूटी हुई हैं अपने आप. जब स्पॉन्ज कुक हो जाता है तो वो अपनी साइड्स रिलीज़ कर देता है. अब क्योंकि ये गर्म है मोल्ड, हम इसको जस्ट वी विल डू अ डीमोल्ड बाय पुटिंग इट लाइक दिस. यू सी दैट इट इज क्लीन फ्रॉम आवर अपोजिट साइड ऑल्सो. इसको थोड़ा सा ठंडा करेंगे इसको और देन वी विल डू द प्रेजेंटेशन पार्ट. ये स्पॉन्ज ठंडा हो गया है, ये देखिए. Now you can see that ये हमारा जीरा स्पॉन्ज फ्लफी स्पॉन्जी. इससे आप बहुत अच्छा स्पॉन्जी केक बना सकते हैं. चॉकलेट केक, ब्लैक फॉरेस्ट, पाइनएप्पल, एनी काइंड ऑफ फ्लेवर you can give, any kind of color also you can give, and it is so beautiful and spongy. You can see that it is very fluffy and spongy.
So this is for today. This is for today's recipe, Genoa sponge for your lovely cake. Thank you so much.